What's up gamers, welcome back to the channel. आप देख रहे हैं The Tech Terminal. Today I have something that will take your gaming experience to the next level. We are diving deep into the world of gaming with the HP GK 400F Mechanical USB Gaming Keyboard. तो आज हम बात करेंगे इस बजट फ्रेंडली मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में जिसने मार्केट में काफ़ी हाइप क्रिएट किया है। लेकिन क्या ये कीबोर्ड सच में इतना पावरफुल है जितना दिखता है? इसके फीचर्स, बिल्ड क्वालिटी, गेमिंग परफॉर्मेंस, RGB लाइटिंग और प्राइसिंग पर डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। इफ़ यू आर अ गेमर लुकिंग टू लेवल अप योर गियर, यू डोंट वांट टू मिस दिस। सो स्टार्ट करने से पहले एक क्विक अनबॉक्सिंग वीडियो देख लेते हैं इस कीबोर्ड का। तो चलिए अब इसके फीचर्स की बात करते हैं। लेट्स स्टार्ट विद द डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी। दोस्तों, सबसे पहले जो चीज़ आप नोटिस करते हो इस कीबोर्ड को देख के ही, वो है इसका क्लीन एंड स्टडी डिज़ाइन। ये एक मिनिमलिस्टिक येट फंक्शनल डिज़ाइन के साथ आता है जिसमें HP ने हाई क्वालिटी ABS प्लास्टिक का यूज़ किया है। इसका वेट बैलेंस्ड है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है जब आपको एक स्टेबल टाइपिंग और गेमिंग एक्सपीरियंस चाहिए होता है। प्लस अगर आप एक हैवी टाइपिस्ट हो तो इसका स्टडी फ्रेम आपको एक लंबी ड्यूरेबिलिटी देगा। इसके नीचे एंटी स्लिप रबर फीट दिए गए हैं जो इंश्योर करते हैं कि ये स्लिप ना करें, चाहे आप कितनी भी एग्रेसिव गेमिंग कर रहे हो। स्पेशली अगर आप कॉम्पिटिटिव FPS गेम्स खेल रहे हो जहां फास्ट मूवमेंट ज़रूरी होते हैं तो ये चीज़ काफ़ी हेल्प करेगी। देखो, इसमें बिल्कुल फ्लेक्स नहीं होता है, जो एक अच्छी चीज़ है क्योंकि इसकी ड्यूरेबिलिटी फैक्टर हाई है। ओवरऑल डिज़ाइन वाइज HP ने इस कीबोर्ड को काफ़ी सॉलिड बनाया है, विच इज़ इम्प्रेसिव कंसिडरिंग इट्स प्राइस रेंज। अब बात करते हैं इसके मैकेनिकल स्विचेस की, जो गेमिंग कीबोर्ड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है। HP GK 400F में ब्राउन मैकेनिकल स्विचेस दिए गए हैं। ब्राउन स्विचेस टैक्टाइल और क्लिकी होते हैं, मतलब हर की प्रेस में आपको एक डिस्टिंक्ट फीडबैक मिलेगा जो आपको हेल्प करेगा इन बोथ गेमिंग एंड टाइपिंग। सुन रहे हो ये क्लिकी साउंड? ये वो सिग्नेचर साउंड है जो गेमर्स और टाइपिस्ट को पसंद आता है क्योंकि आपको ऑडिबल फीडबैक मिलता है। आपको पता होता है कि आपका की स्ट्रोक रजिस्टर हो चुका है। इन स्विचेस की एक्यूटेशन फोर्स अराउंड 50 ग्राम होती है, विच इज़ क्वाइट रिस्पॉन्सिव, और ये कीज 2.3 mm ट्रेवल डिस्टेंस पर एक्चुएट होती हैं। इसका मतलब है कि आपको फास्ट पेस्ड गेम्स में भी एक्यूरेसी और स्पीड का परफेक्ट कॉम्बिनेशन मिलेगा। इन स्विचेस की ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। अराउंड 50 मिलियन की स्ट्रोक्स का लाइफ स्पैन दिया गया है। सो इफ़ यू आर अ हैवी गेमर और टाइपिस्ट, ये कीबोर्ड आपको ईजिली 3 से 5 साल तक सर्व कर देगा बिना किसी इशू के। तो अगर आपको क्रिस्प रिस्पॉन्सिव टाइपिंग पसंद है और आपको गेमिंग में एक कॉम्पिटिटिव एज चाहिए तो ये ब्राउन स्विचेस परफेक्ट फिट है। अब आते हैं इस कीबोर्ड के वन ऑफ द मोस्ट अट्रैक्टिव फीचर्स पर, जो कि है RGB लाइटिंग। गेमर्स के लिए RGB लाइटिंग सिर्फ एस्थेटिक ही नहीं बल्कि एक मूड सेटर भी होता है, और HP GK 400F में आपको मिलती है 16.8 मिलियन कलर्स RGB पैक लाइटिंग, जो इस कीबोर्ड को विजुअली स्टनिंग बनाता है। ये कीबोर्ड में आपको मल्टीपल लाइटिंग इफेक्ट्स मिलते हैं जैसे स्टैटिक, वेव, ब्रीथिंग और कस्टमाइजेबल कलर पैटर्न्स। आप ये मोड को इजीली टॉगल कर सकते हो, चाहे आपको चिल मोड में एक सॉलिड कलर चाहिए हो या फिर डायनेमिक RGB वेव्स फुल ऑफ गेमिंग वाइब। आप RGB लाइट को फंक्शन की के साथ कस्टमाइज कर सकते हो। हर गेमिंग सेशन को एक नया लुक देना है, बस एक क्लिक से चेंज करो। मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में इतना बड़ा कस्टमाइजेबल RGB मिलना इज़ अ बिग प्लस। और हाँ, क्या आपको पता है, इससे आप ब्राइटनेस कम भी कर सकते हो और बढ़ा भी सकते हो, चाहे आपको लो लाइट गेमिंग करनी हो या अपने गेमिंग रूम का एनवायरनमेंट मैच करना हो। ये लाइटिंग सिस्टम उसमें परफेक्ट फिट होगा। चलो अब बात करते हैं इस कीबोर्ड के सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की, और वो है गेमिंग परफॉर्मेंस। इसके ब्राउन स्विचेस का एडवांटेज यही है कि आपको प्रिसाइज की स्ट्रोक्स मिलते हैं, मतलब चाहे आपको एक क्विक मूवमेंट करनी हो या फिर रैपिड फायर करना हो, ये कीबोर्ड फास्ट एंड एक्यूरेट है। इस कीबोर्ड का एन की रोल ओवर और एंटी घोस्टिंग फीचर इंश्योर करता है कि आप एक साथ कितनी भी कीज प्रेस करो, सब के सब एक्यूरेट रजिस्टर होंगे बिना किसी लैग के। ये फीचर कॉम्पिटिटिव गेमर्स के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है, स्पेशली जब आप एक इंटेंस एक्शन गेम खेल रहे हो। मुझे गेमिंग में इसकी रिस्पॉन्स टाइम और कंफर्ट लेवल बहुत अच्छी लगी। लॉन्ग सेशन में भी आपको फिंगर स्ट्रेन फील नहीं करेंगी क्योंकि इसका की ट्रैवल और टैक्टाइल फीडबैक परफेक्ट बैलेंस में है। सो ओवरऑल अगर आप एक कॉम्पिटिटिव गेमिंग कर रहे हो या कैजुअल गेम्स खेल रहे हो, ये कीबोर्ड आपको कंसिस्टेंट और रिलायबल परफॉर्मेंस देगा। इस कीबोर्ड का USB वायर्ड कनेक्शन भी मेंशन करना ज़रूरी है क्योंकि इट्स अ वायर्ड कीबोर्ड, आपको ज़ीरो लैग मिलता है, विच इज़ एसेंशियल फॉर प्रोफेशनल गेमिंग।
इसकी केबल भी काफ़ी मोटी, ड्यूरेबल और लॉन्ग लास्टिंग है, सो आपको वायर टेंगलिंग का इशू भी नहीं आएगा। HP GK400F में आपको मल्टीमीडिया कंट्रोल्स और फंक्शन की के शॉर्टकट भी दिए गए हैं, जो आपके गेमिंग या वर्किंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर बनाता है। इस कीबोर्ड का प्लग एंड प्ले सेटअप काफ़ी कन्वीनियंट है। कोई कॉम्प्लिकेटेड सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्लग करो और अपने गेमिंग के लिए तैयार हो। इन सारे फीचर्स को कंसिडर करते हुए इट्स क्लियर दैट HP ने इस कीबोर्ड में कन्वीनियंस और ड्यूरेबिलिटी पर स्पेशल फोकस दिया है, जो गेमर्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है। अब बात करते हैं मार्केट में अवेलेबल कुछ सिमिलर कीबोर्ड्स के एक कंपैरिजन की। HP GK400F का डायरेक्ट कंपटीशन है कीबोर्ड जैसे रेड ड्रैगन K552 और कॉस्मिक बाइट CB GK11। रेड ड्रैगन K552 ब्लू स्विचेस के साथ आता है, लेकिन उसमें आपको 10 की लेस डिज़ाइन मिलता है, जो कॉम्पैक्ट सेटअप प्रेफर करने वालों के लिए बेटर हो सकता है। लेकिन उसमें RGB लाइटिंग उतनी कस्टमाइजेबल नहीं होती है जितनी HP GK400F में मिलती है। और बात करें कॉस्मिक बाइट CB GK11 की, वो भी सिमिलर प्राइस रेंज पर ही आता है, लेकिन उसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेसिक है एज़ कम्पेयर टू HP GK400F, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी। अगर आपको एक कंप्लीट पैकेज चाहिए विद बेटर क्वालिटी, कस्टमाइजेबल RGB एंड मैकेनिकल ब्राउन स्विचेस, तो HP GK400F कॉम्पिटिटर्स के साथ इजीली compete कर सकता है, और HP ब्रांड बैकिंग भी एक एडिड बोनस है। चलिए अब प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। तो HP GK400F जनरली आपको 1000 से 1500 के बीच देखने को मिलता है। ग्रेट इंडियन फेस्टिव सेल में इसकी प्राइस ड्रॉप हुई थी अराउंड 1100 रुपीज़, विच इज़ प्रीटी कॉम्पिटिटिव फॉर अ मैकेनिकल कीबोर्ड विद RGB लाइटिंग। इस प्राइस रेंज में आपको काफ़ी फीचर्स मिलते हैं जो यूजुअली सिर्फ हायर एंड कीबोर्ड्स में देखने को मिलते हैं। मेरे हिसाब से अगर आप एक बिगनर या इंटरमीडिएट गेमर हो और आप अपने गेमिंग सेटअप को एक अपग्रेड करना चाहते हो, तो HP GK400F वैल्यू फॉर मनी डील है। ये कीबोर्ड कैजुअल गेमर्स से लेकर हार्डकोर एंथुसियास्ट तक सबको सूट करेगा। तो अगर आप बजट में रहकर एक मैकेनिकल कीबोर्ड परचेज कर रहे हो, तो ये एक सॉलिड ऑप्शन है। तो दोस्तों, ओवरऑल वर्डिक्ट ये है कि HP GK400F मैकेनिकल USB गेमिंग कीबोर्ड इज अ सॉलिड चॉइस फॉर गेमर्स, whether you are a beginner or experienced player। इसकी ड्यूरेबिलिटी, मैकेनिकल स्विचेस और RGB लाइटिंग इस प्राइस रेंज में बेस्ट है। कुछ हाइलाइट्स जो मुझे पसंद आए हैं वो हैं इसके ब्राउन मैकेनिकल स्विचेस, RGB लाइटिंग और कस्टमाइजेशन ऑप्शन। और हाँ, जो लोग लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस देख रहे हैं, इन स्विचेस का 50 मिलियन की स्ट्रोक लाइफ स्पैन है, जो इंश्योर करता है कि आपका कीबोर्ड लंबी रेस का घोड़ा है। अगर आप एक सीरियस गेमर हो या बस एक कूल RGB कीबोर्ड अपने डेस्क सेटअप के लिए चाहिए, तो ये डेफिनेटली कंसिडर करने लायक है। मुझे उम्मीद है आपको ये रिव्यू हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा जानना है या किसी स्पेसिफिक चीज़ का डाउट है, तो नीचे कमेंट्स में लिख देना, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा। तो ये था हमारा रिव्यू ऑफ द HP GK400F मैकेनिकल USB गेमिंग कीबोर्ड। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना ना भूलें। हम गेमिंग से रिलेटेड भी ऐसे अमेजिंग रिव्यू वीडियोस लाते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अंटिल देन, हैप्पी गेमिंग।